हेलो हाय नमस्कार और वीडियो को देखने के लिए हो जाइए तैयार। इस वीडियो में आपका स्वागत है। ये है रिवालसर की झील के कुछ नज़ारे और ये है मेरे हाथों से बनाया हुआ इंद्रधनुष। और ये बल के हरे भरे खेत देख सकते हैं आप। कितनी हरियाली है। पैर पटक मार देख सकते हैं। ये राजगढ़ का रास्ता और ये है एक गोदाम टाइप आप बोल सकते हैं इसे। इधर ये सब काफी बड़ा है ये, जरूर एक बार विजिट करें आप। नलसर में है। बंद कर दे। और पानी की रिवर देख सकते हैं हमारे गांव की। ये तो आप जानते हैं क्या है, सभी यहाँ जाते हैं। I appreciated that you have watched the video from start to end. ये देखिए घास के बीचों बीच से, पत्तों के बीचों बीच से पानी होकर गुजरता हुआ। And I am thankful to all who have watched the video from